नाम बता दो। अच्छा, हमारे विक्रम भैया आए हैं भैया, उनकी तरफ से 100 रुपया हमारे पास आए हैं। और विक्रम भैया ठीक हो? अच्छा अच्छा क्या सुना है बता? गजल। आहा हाँ विक्रम भाई, आइए गजल सुना देते हैं मेरे भाइयों। और कैसे जिएंगे कैसे
हार डाल के परीक्षित जी के